स्वागत है दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने चैनल मेडिसिन इंडिया पे। जैसा कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि हम आपसे कौन सी दवा के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो में बने रहिए और चलिए चलते हैं उस दवा के बारे में जानकारी ले लेते हैं कि उस दवा का इस्तेमाल कैसे किया जाना चाहिए, किस कंडीशन में दिया जाता है, क्या उस दवा को हम छोटे बच्चों को दे सकते हैं कि नहीं दे सकते हैं, क्या गर्भवती महिलाओं को इस सिरप का इस्तेमाल कराया जा सकता है कि नहीं कराया जा सकता है। तो वीडियो के माध्यम से हम सब कुछ जानेंगे और उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो आइए हम सिरप को दिखा के आपसे बात करते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। आइए फ्रेंड्स, हम एस्कोरिल डी प्लस सिरप के बारे में बात करते हैं। एस्कोरिल डी प्लस सिरप 100 ml की बोतल में आती है। ये सूखी खांसी के लिए होता है। ये शुगर फ्री सिरप होता है। आइए इसके निर्माण की बात करें तो ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल लिमिटेड इसका निर्माण करती है। ये 118 से 120 रुपये में आपको मार्केट में किसी भी दवाई स्टोर पे आसानी से मिल जाएगा। ये एंटी एलर्जिक सिरप होता है। इसके कंपोजिशन की बात करें तो ये 5 ml के कंटेंट में इतनी सारी दवाइयाँ मिलाई गई हैं, जैसे कि डेक्स्ट्रोमेथार्फेन हाइड्रोब्रोमाइड 10 मिलीग्राम, फिनाइल्फ्रीन हाइड्रोक्लोराइड 5 मिलीग्राम, क्लोरोफेनामाइन माइलेट 2 मिलीग्राम में होता है। तो आइए हम इसके कंपोजिशन के बारे में थोड़ी और डिटेल जानकारी ले लें कि ये किस किस कंडीशन में दिया जाता है। एस्कोरिल डी प्लस सिरप का इस्तेमाल सूखी खांसी के लिए किया जाता है। इसके अलावा अगर आपको नज़ला या जुकाम की समस्या है तो आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। एस्कोरिल डी प्लस सिरप सर्दी जुकाम से होने वाली एलर्जी में बेहतर काम करता है। अगर आपको नाक से पानी आ रहा है या फिर आँख से पानी आ रहा है या सामान्य जुकाम है तो भी आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। एस्कोरिल डी प्लस सिरप में क्लोरोफेनामाइन माइलेट, फेनाइल्फ्रीन और हाइड्रोब्रोमाइड शामिल होता है। क्लोरोफेनामाइन माइलेट ये एविल ग्रुप की दवा होती है। यह खास करके एलर्जी की प्रतिक्रिया में मददगार होती है। एलर्जी की प्रतिक्रिया में ये मददगार होती है, जैसे एलर्जी, आँख से पानी आना, छींक आना, सामान्य जुकाम या हल्की खांसी के लक्षण में इस्तेमाल किया जाता है। डेक्स्ट्रोमेथार्फेन हाइड्रोब्रोमाइड यह गले में खांसी पैदा करने वाली मांसपेशियों या तंत्रिका तंत्र के संकेतों को अवरुद्ध करके आराम दिलाने का काम करता है। फेनाइल्फ्रीन ये नाक मार्ग में स्थित रक्त वाहिकाओं को सिकोड़ करके और हमारे बलगम को बाहर निकालने का काम करता है। आइए जान लेते हैं इसके दुष्प्रभाव क्या क्या हो सकते हैं। तो आइए फ्रेंड्स, हम इसके दुष्प्रभाव के बारे में थोड़ा सा जान लें। इसके इस्तेमाल से आपका गला सूखा सूखा महसूस हो सकता है, आपको चक्कर आ सकता है, आपको बेचैनी जैसे महसूस हो सकती है, आपको भूख में कमी का एहसास हो सकता है और साथ ही साथ अगर इसके इस्तेमाल से आपको कब्ज़ की शिकायत भी अगर होती है तो आप इस सिरप को लेना बंद करें और अपने डॉक्टर से जाके संपर्क कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अब हम इसके कुछ सावधानियों के बारे में जानकारी ले लेते हैं कि इसके इस्तेमाल करने से पहले आपको क्या क्या सावधानी रखनी होगी और किन कंडीशन में आपको दिया जाना चाहिए। इसका इस्तेमाल गर्भवती महिलाओं को देने से पहले आपको डॉक्टर से संपर्क करने की ज़रूरत होती है। अगर आप गर्भवती महिला को देने के बारे में सोच रहे हैं तो आप पहले अपने डॉक्टर से संपर्क करें, उसके बाद इसका इस्तेमाल कराएं। दूसरी बात, इस दवा के इस्तेमाल से आपको शराब का सेवन नहीं करना है, नहीं तो आपको अन्य समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। इसके इस्तेमाल से आपको उदासी या फिर नींद जैसे एहसास हो सकता है, तो आप इसको लेकर के गाड़ी न चलाएं। अगर आप इस सिरप का इस्तेमाल करके गाड़ी चलाते हैं तो आप इससे परहेज़ करना चाहिए आपको। साथ ही साथ ये 12 वर्ष से कम उम्र के बच्चों के लिए ये सिरप नहीं है। अगर 12 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को सिरप देना है तो अपने डॉक्टर से संपर्क करिए, उसके बाद किसी दवा का इस्तेमाल कराएं। ये वीडियो सिर्फ आपकी जानकारी के लिए बनाई जाती है। आप इस वीडियो के माध्यम से किसी अपना खुद का ट्रीटमेंट करना ना चालू करें। साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको गुर्दे की और किडनी की प्रॉब्लम है तो आप इसका इस्तेमाल ना करें। आप जा कर के डॉक्टर से संपर्क करें और उसके माध्यम से ही दवा चलाएं तो अच्छा होता है।
ऐसे तो इसके साइड इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा देखने को नहीं मिले हैं, फिर भी हम आपको जानकारी के लिए कुछ जैसे बताए हैं। गला सूखना, चक्कर आना, बेचैनी, ये सब शिकायत आ सकती है। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और धन्यवाद दोस्तों।